الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزيز ساتھیو قابل احترام دینی بھائیو اور پیاری بہنوں اور بچیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج جس عنوان سے متعلق مجھے آپ کے سامنے چند ٹوٹی پھوٹی باتیں رکھنی ہیں وہ ہے نفع اور نقصان یا ربح و خسارہ کا شرعی معیار. ساتھیو آج مادیت کا دور ہے, ہر طرف مادیت کی دوڑ لگی ہوئی ہے, نیک اور بد, چھوٹا اور بڑا, عربی اور اجمی, ہر شخص کی ایک ہی پکار ہے, ایک ہی خواہش ہے اور ایک ہی طرف تگ و دو ہے کس قدر زیادہ مادہ اور کس قدر زیادہ فائدہ وہ حاصل کر دے. یہ ایسی بات ہے کہ جس میں کسی دو رائے کی گنجائش نہیں ہے, ہر شخص یہ جانتا ہے. لیکن ساتھیو آپ لوگ جانتے ہیں کہ فائدہ جو ہوتی ہے, فائدہ جو ہوتا ہے وہ اصل پونجی پر ایک زائد چیز ہے اور نقصان جو ہے وہ اصل پونجی پر وہ کم چیز ہے. مثال کے طور پر ایک چیز آپ نے 100 ریال میں لی یا اس کا لانا, اس کا رکھنا, اس پر پورا خرچہ, آپ کی پوری محنت 100 ریال میں وہ پوری ہو رہی ہے. لیکن اب اگر آپ اسے 105 یا 110 یا 104 یا اس سے کم زیادہ میں بیچتے ہیں تو اس کا مطلب آپ نے اسے فائدے میں بیچا ہے. اور اگر اسے آپ 100 سے کم میں بیچتے ہیں تو گویا آپ نے اس پر نقصان اٹھایا اور خسارے میں بھیجا ہے. یہی چیز بالکل وعدے ہے, یہی لغت میں بھی اس کا معنی ہے اور اصطلاح کے اندر بھی اس کا معنی ہے. لیکن شریعت اس زیادتی اور اس فائدے کے لیے ایک قید لگاتی ہے کہ وہ فائدہ جو حاصل کیا جا رہا ہے وہ فائدہ جائز اور مشروع طریقے سے حاصل کیا گیا. مثال کے طور پر آپ 100 ریال کسی کو دیجئے اور 110 اس کے بندے دیجئے سود کے طور پر, شریعت اس کو جائز, فائدہ یہ بھی ہے لیکن شریعت اس کو جائز نہیں کہتی. آپ کسی کو دھوکہ دے کر کے فائدہ حاصل کیجئے, جھوٹ بول کر کے فائدہ حاصل کیجئے, شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی. شریعت کے نزدیک فائدہ وہی چیز ہے جو مشروع اور جائز طریقے پر حاصل کیا جائے.
लेकिन साथियों यहां पर शरीयत इस बात की कैद लगाती है कि वो फायदा जो आपको हासिल हो रहा है वो जायज तरीके पर हो। वहीं पर शरीयत ने बसा औकात जिसे हम अपनी इस्तेराह में अपनी जुबान में अपने माहौल में नुकसान कहते हैं, खसारा कहते हैं, लेकिन शरीयत उसे खसारा नहीं तस्लीम करती, उसे फायदा ही तस्लीम करती, उसे खतरा नहीं मानती। मिसाल के तौर पर आपने एक घड़ी है, इसे आपने 100 रियाल में लिया। एक यतीम मिस्कीन गरीब मोहताज आ जाए, आप उसे 80 में 90 में दे दें तो दुनिया के नुक्ते नजर से आपने खसारा उठाया, घाटा उठाया, लेकिन शरई नुक्ते नजर से आपने घाटा नहीं लिया, शरई नुक्ते नजर से आप फायदे में हैं। ये चीज ऐसी है जो शरई उसूल के आयन मुताबिक है। आप लोग बार बार सुनते आए होंगे हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु के तज़किरे में आम तौर पर लोग इस वाक़े का जिक्र करते हैं। मुहिब तबरी ने इसे अपनी किताब रियादुल नज़रा में इसी तरीके से अल मिसबाहुल मौदी के अंदर भी ये वाक़या मौजूद है कि हजरत उस्मान हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में एक बार कैद पड़ा और बड़ा कहत पड़ा। लोग मजबूर होकर के हजरत सिद्दीक अकबर के सामने हाजिर होकर के शिकायत करते हैं कि कुछ इंतजाम कीजिए वरना करीब है कि लोग भूखे मरे। हजरत सिद्दीक अकबर ने कहा कि सब्र करो, इंशाअल्लाह शाम होने से पहले पहले अल्लाह तबारक व तआला कोई सूरत जरूर पैदा करेगा। शाम होने से पहले पहले अल्लाह ताला कोई सूरत जरूर पैदा करेगा। और हुआ ये कि उसी दिन या उसके दूसरे दिन 1000 ऊंट पर लदा हुआ गेहूं और दूसरे खाने की चीजें हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु का काफिला जो शाम गया था 1000 ऊंटों पर लाद करके गल्ला मदीना मुनव्वरा में आ गया। हजरत अबू बकर सिद्दीक को खबर मिली तो उन्होंने कहा हमने कहा था ना कि अल्लाह ताला कोई सूरत जरूर पैदा करे। अब फुटकर बेचने वाले जितने ताजिर थे सारे के सारे हजरत उस्मान गनी के दरवाजे पर आते हैं और दरवाजा खटखटाते हैं। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला दरवाजा खोला, एक चादर पहने हुए थे और कहा क्या चाहिए। कहा कि सुना है आपके पास ज्यादा माल आया है, मेहरबानी कीजिए दीजिए, हम लोग जल्दी जल्दी उसे तकसीम करें बेचें ताकि मदीना के लोग भूखे न रहे। कहा अंदर आ जाओ। सारे लोग अंदर गए। कहा कि तुम कितना देते हो हमको। कहा ठीक है 10 पर आप 12 ले लीजिए, 10 पर आप 13 ले लीजिए। कहा कि मुझे इससे ज्यादा मिल रहा है। कहा आप 14 ले लीजिए, कहा मुझे इससे भी ज्यादा मिल रहा है। कहा 15 ले लीजिए, कहा मुझे इससे भी ज्यादा मिल रहा है। कहा कि ए उस्मान ये बताइए कि मदीना मुनव्वरा के जो ताजिर हैं सारे तो हम लोग हैं, हमसे ज्यादा देने वाला कौन है। कहा कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इससे ज्यादा दे रहा है, 10 पर 10 दे रहा है, 10 पर तुम 5 ही देने के लिए तैयार हुए हो और तुम लोग गवाह रहो कि 1000 ऊंटों पर लदा हुआ जो एक गल्ला है वो सारा का सारा मदीना मुनव्वरा के गरीब और मिस्कीन लोगों पर सदका खैरा है। भला बताइए दुनिया की नजर में है तो ये खसारा कि नहीं खसारा है, लेकिन शरीयत की नजर में ये खसारा माना जाएगा नहीं माना जाएगा। इसीलिए जरा सुनन तिर्मिजी की उस हदीस के ऊपर भी आप नजर कीजिए। हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा बयान फरमाती है कि एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बकरी दबा करने का हुक्म दिया और थोड़ी देर के बाद आए, आपने कहा इसे फला पड़ोसी को फला को और फला को फला को दे देना। थोड़ी देर के बाद आए, आपने फरमाया क्या कुछ बचा है कि सारा कर। हजरत आयशा ने फरमाया कि इस कंधे के अलावा सारा का सारा चला गया है। आपने फरमाया सिर्फ यही कंधा चला गया बल्कि सारा का सारा बाकी है, सारा का सारा बाकी है। तो दुनिया की नजर में सारा का सारा खत्म हो गया, सिर्फ एक कंधा घर वालों के लिए बचा, लेकिन शरीयत की नजर में
सिर्फ एक कंधा ही नहीं खत्म हुआ है, बाकी सारा का सारा सारी की सारी बकरी बची हुई है। तो अर्ज करने का मकसद यह है साथियों, इस्लाम की नजर रिब्ह और खसारा, फायदे और नुकसान के मामले में हमारी दुनियावी नुक्ते नजर से बिल्कुल मुख्तलिफ है। मैं आज आपके सामने जैसा कि बाद लोग उन्वान से समझे होंगे, मैं आपके सामने दुनियावी तिजारत के अंदर जायज नाजायज खसारा और फायदा क्या है मैं उससे मुताल्लिक गुफ्तगू नहीं करता। मैं आपके सामने असल ये बात रखना चाहता हूं कि इंसान के लिए असल चीज, एक मुसलमान के लिए असल चीज फायदा क्या है और नुकसान क्या है, किस चीज को मुसलमान फायदा समझे और किस चीज को नुकसान इंसान मुसलमान नुकसान समझे, ये बताइए। मैं आपके सामने बड़े इख्तिसार के साथ दो एक मिसालें पेश करता हूं। एक शख्स यहां पर मौजूद है, उसका कारोबार ठीक से चल नहीं रहा है, उसने फला से और फला से लेकर के आपसे हमसे 10,000 रियाल 15,000 रियाल लिया और एक गाड़ी खरीद लिया। गाड़ी खरीदा क्यों? ताकि उससे कुछ सवारी ले जाए, सवारी ले आए, लोगों को पहुंचाए, सामान ले जाए, उससे अपना कुछ रोजी रोटी का इंतजाम करे। थोड़ी दूर जाता है, पहले ही दिन ऐसा होता है कि उसकी गाड़ी एक्सीडेंट हो गई और गाड़ी तबाह हो गई। हम क्या कहेंगे? यही तो कहेंगे, बड़ा खसारा उसका हुआ, उसका बड़ा नुकसान हुआ, वो तबाह हो गया, बेचारा कहां से ला करके लोगों को पैसा देगा। है बात सही कि नहीं सही है? लेकिन साथियों, शरीयत इसे हकीकी खसारा नहीं समझती, शरीयत इसे हकीकी खसारा नहीं समझती। अगर वो मोमिन है, सब्र से और एहतिसाब से काम ले रहा है, तो शरीयत के नजदीक वो खसारे में नहीं है। आपको क्या मालूम कि इसके पीछे उसके लिए अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा फायदा रखा हो जो हमारी और आपकी नजरों से ओझल है। उसके बरखिलाफ साथियों देखिए, हमारा मेयार किस कदर बिगड़ा हुआ है। एक शख्स है, वो नमाज के करीब कभी नहीं गया, कभी नहीं गया नमाज के करीब, अकीदा उसका बिल्कुल खराब है। अगर वो इस दुनिया से चला जाता है तो हमें उसके मरने पर तो अफसोस होता है, लेकिन उसका कितना खसारा और कितना घाटा हुआ है कि वो आखिरत को खो बैठा है, हमें उसके ऊपर अफसोस नहीं होता। जरा सोचे आप, ज्यादा अफसोस करने के लायक वो गाड़ी वाला है या कि ये जो बेनमाजी और अकीदे की खराबी की बुनियाद पर यह शख्स मर गया? ज्यादा नुकसान किसका है? सोचने की बात है, ज्यादा नुकसान इसी, जबकि हमारा मेयार इसके बिल्कुल बरखिलाफ है। एक शख्स का इकलौता बेटा हो, एक शख्स का इकलौता बेटा हो, पढ़ाया उसने, बड़ा किया, नौकरी करने लगा, मां बाप बूढ़े हो गए, अचानक बेटे का इंतकाल हो जाता है, हर शख्स की जुबान पर रहेगा बड़ा नुकसान हुआ, इसकी दुनिया अंधेरी हो गई, बुढ़ापे का सहारा छीन गया, हर आदमी अफसोस करेगा। उसके बरखिलाफ अगर उसका ऐसा कोई बेटा हो जो बददीन हो, बेनमाजी हो, अकीदे की खराबी में मुबतला हो, अगर वो दुनिया से चला जाए तो उसके ऊपर अफसोस करने वाला शायद अफसोस इसराइल से होगा कि वो मर गया है, लेकिन इसका अफसोस किसी का नहीं होगा कि उसका बड़ा घाटा और खसारा हो गया। जबकि साथियों, कुरान मजीद में लफ्ज़े खसारा कुरान मजीद में 7 से ज़ायद बार इस्तेमाल हुआ है, जरा गौर करेंगे, 7 से ज़ायद बार, लेकिन दुनियावी खसारे के लिए कहीं भी इस्तेमाल नहीं हुआ। जहां भी इस्तेमाल हुआ है वो किस खसारे के लिए? आखिरत के खसारे के लिए। वल्असर इन्नल इंसान लफी खुसर, इंसान घाटे में है, क्या मतलब? उसकी तिजारत नहीं चल रही है, उसका बेटा मर गया है, कैसे खसारे में है? लेकिन इस खसारे का मदावा कैसे होगा? इल्ला लदीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिलहक व तवासौ बिस्सब्र। तो अर्ज करने का मकसद यह है कि साथियों, एक मुसलमान होने के नाते, खास तौर पर इस मादियत के दौर में, हमें और आपको यह सोचना चाहिए कि हमारा असल खसारा क्या है और हमारा असल फायदा क्या है। इस्लाम की नजर में असल खसारा यह है साथियों कि इंसान हिदायत के बदले ज़लालत को खरीद ले,
انسان اطاعت کے بدلے معصیت کے اوپر عمل پیرا ہو اور انسان آخرت پر اپنی دنیا کو ترجیح دے. پہلے پارے ہی کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے منافقین سے متعلق، اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی فما ربحت تجارتہم، یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے ضلالت اور گمراہی کو خرید لیا ہے، تو فما ربحت تجارتہم، ان کی تجارت کسی کام نہیں آئی، خسارہ کس کا ہے؟ قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واهلیهم یوم القیامۃ، خسارہ پانے والے وہ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو اور اپنے اہل کو بھی قیامت کے دن انہوں نے گنوا دیا ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیو، اسلام کے نقطہ نظر سے اصل خسارہ یہ ہے کہ انسان اپنی آخرت گنوا دے، اصل خسارہ یہ ہے کہ انسان بیمار نہ ہو جائے، بلکہ اصل خسارہ یہ ہے کہ انسان بیمار تو ہے لیکن بیماری کی حالت میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور طاعت کو چھوڑ دے، یہ اصل خسارہ ہے. انسان کا اصل خسارہ یہ نہیں ہے کہ وہ دنیا میں بھوکے مر گیا ہے، اصل خسارہ یہ ہے کہ دنیا میں کھاتا پیتا رہا ہے لیکن آخرت کے لیے وہ کچھ کما کر کے دنیا سے نہیں گیا ہے. ساتھیو، جو شخص قرآن مجید پر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیثوں پر نظر رکھتا ہے اس کے سامنے یہ حقیقت بالکل واضح ہوگی، اور اگر وقت نے ساتھ دیا تو میں آپ کے سامنے اس موضوع سے متعلق چار باتیں رکھوں گا. چار باتیں، پہلی بات یہ ہے کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ اصل خسارے سے متعلق کیا فرماتا ہے، کچھ شواہد. دوسری بات، حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم نے کے اندر اصل خسارے کا ذکر کیا ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ اگر اصل فائدہ ہمیں حاصل ہو جائے تو شریعت میں اس کے حاصل کرنے کے اصول کیا ہے اور اس کا اثر ہماری زندگی پر کیا آئے. اور چوتھی چیز ساتھیو یہ ہوگی کہ جو لوگ اصل گھاٹے میں ہیں آخر وہ اس اصل گھاٹے سے بچ کیسے سکتے ہیں. یہ چار چیزیں مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہے، اگر وقت نے ساتھ دیا تو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پہلی چیز دیکھیے، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ربح اور خسارے کا کئی بار ذکر کیا ہے، چنانچہ سورہ بقرہ کے اندر بھی اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے منافقین اور کفار کے ذکر کے بعد ایک لمبی بحث، منافقین کا ذکر آیا، یہود کا ذکر آیا، کافر کفار کا ذکر آیا، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی مؤمنین کے ذکر سے متعلق فرماتا ہے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ أَعُوذُ بِاللَّهِ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. کچھ ایسے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالی کی رضا کے بدلے بیچ دیتے ہیں، یعنی اپنی جان قربان کر دیتے ہیں، اپنا مال قربان کر دیتے ہیں، اپنا سب کچھ قربان کر دیتے ہیں اس لیے کہ اللہ تبارک راضی ہو جائے. ساتھیو، اس آیت کی تفسیر میں مفسرین کا اتفاق ہے کہ یہ آیت حضرت صہیب رومی جیسے لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی ہے. وہ کیسے؟ کہ جب وہ ہجرت درا غور کریں گے اصل دن ہے، اصل فائدہ کیا ہے اور خسارہ کیا ہے. حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ہجرت کے ارادے سے مکے سے نکلے، ابھی تھوڑی ہی دور گئے تھے کہ مکہ کے لوگوں نے ان کا پیچھا کیا اور انہیں ان تک پہنچنے میں کامیاب ہو گئے. حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ جب یہ دیکھا کہ میں اب بھاگ کر کے ان سے نہیں جا سکتا، مسدرک حاکم وغیرہ میں یہ روایت موجود ہے، جب بھاگ کر کے نہیں جا سکتا تو اپنے سواری پر سے اترے، اپنے کمان چڑھائی اور تیرے نیچے رکھ دیا اور کہا اے مکہ کے لوگوں، تم جانتے ہو کہ میں مکہ میں بہترین تیر انداز ہوں، تم میں سے کوئی بھی شخص بلکہ ایک بھی شخص مجھ تک اس وقت تک نہیں پہنچ سکتا ہے جب تک کہ میری تمام تیریں ختم نہیں ہو جائے گی، اور جب میری تیر ختم ہو جائے گی تو میں اپنی تلوار سے تمہارے اوپر حملہ کروں گا، اور جب تک میری تلوار کا ٹوٹا ہوا بھی کوئی حصہ میرے ہاتھ میں رہے گا تم میں سے کوئی مجھے چھو نہیں سکتا، اس کے بعد جو کچھ میرے ساتھ کرنا ہے کرنا، لیکن اگر تم یہ چاہتے ہو کہ جو کچھ مال میرے پاس تھا میں کہاں رکھ کر کے آیا ہوں،
जो कुछ मेरा है वो कहां रख करके आया हूं? तुम चाहते हो कि वो ले लो और मुझे छोड़ दो, तो मैं उसके ऊपर तैयार हूं। चुनांचे मक्का के लोग राजी हो गए कि हाँ भाई, ये बता दो कि तुम्हारा माल कहां है, मैं वो हम लोग वो लेकर के तुम्हें छोड़ देते हैं। चुनांचे जब हजरत सुहैब रूमी रजी अल्लाह तआला अन्हो मदीना मुनव्वरा पहुंचते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूर से कहा, रबहल बैउ अबा यहया, रबहल बैउ अबा यहया, ऐ अबू यहया, तुमने जो खरीदो फरोख्त की है, जो तिजारत की है, जो कुछ तुमने बेचा है वो कामयाब हो गए। हालांकि कोई भी माल लेकर के अपने साथ नहीं गए थे, सारा का सारा छूट गया, फिर भी आपने क्या फरमाया, कामयाब हो गए। हम में से कोई ये कह सकता है उनकी जान बच गई थी इसलिए वो कामयाब हुए, ये कह सकता है ना? हालांकि साथियों ये सोचना गलत है। सहाबे इकराम खुसूसी तौर पर उन्हें अपने जान की परवाह नहीं थी, वो तो अल्लाह ताला के रास्ते में शहीद होना ही चाहते थे। असल उनका मकसद ये था कि मैं अपना दीन और अपने दीन की हिफाजत करके, मैं अपने दीन की हिफाजत के लिए अपना सारा का सारा माल दे दे रहा हूं। चूंकि दीन की हिफाजत आखिरत में काम आने वाली चीज थी, इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि रबी हल बे अबा यहया। थोड़ा गौर करें, बेमोरुना के मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सहाबे इकराम को भेजा, उसमें एक सहाबी हजरत अनस इब्ने मालिक के मामू हराम इब्ने मिलहान भी थे। उन्होंने अपने साथियों से कहा, तुम यहां रुको, पहले मैं जा करके आमिर इब्ने तुफैल, अल्लाह का दुश्मन था वो, अल्लाह के रसूल का दुश्मन था, लेकिन मुनाफिकत का इजहार करके मुसलमानों को बुलाया था, अगर उसकी नीयत सही है तो तुम लोग आना, वरना तुम लोग कहीं अपना चले जाना। चुनांचे जब उसके सामने पहुंचते हैं, लेकिन देखा कि हालात जरा सा कुछ बिगड़े नजर आ रहे हैं, तो कहा कि अतुअम्मिनूनी अन उबल्लिगा रिसालत रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या तुम लोग मुझे मौका दोगे कि मैं अल्लाह के रसूल का पैगाम तुम लोगों तक पहुंचा दूं? उन्होंने कहा ठीक है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम उन लोगों तक पहुंचा रहे थे कि एक शख्स पीछे से जोर का नेजा उनके पीठ पर मारता है, वो दिल को फाड़ते हुए तरफ बाहर निकल आया। बाद रवायात में किस तरफ से मारा और इस तरफ से दिल को फाड़ते हुए निकल गया और खून को अपने हाथ पर लेकर कहते हैं, फुस तो मैं रब्बिल काबा, रब्बे काबा के समय कामयाब हो गया। सोचे कौन सी कामयाबी थी, कौन सी कामयाबी थी, दुनिया की कामयाबी थी? तो अर्ज करने का मकसद यह है कि सहाबे इकराम को अपने जान की परवाह नहीं थी, असल परवाह किस चीज की थी कि उनका दीन, उनका ईमान, उनका अकीदा कैसे सलामत रह जाए। दूसरी आयत साथियों सूरह तौबा की है, अल्लाह तआला इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना। अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनों के जान और माल को, साथियों माल मोमिन का अपना माल नहीं हुआ करता, जान मोमिन की अपनी जान नहीं हुआ करती, ये हाथ और पैर आपका अपना नहीं बल्कि अल्लाह की अमानत है। आपकी जेब में, आपकी तिजोरी में, आपके बैंक में जो पैसा रखा हुआ है ये आपका अपना नहीं है बल्कि अल्लाह ताला की अमानत आपके पास मौजूद है। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना। अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनों के माल को और जान को खरीद लिया है, जान और माल को खरीद लिया है, किसके बदले? इसलिए कि मोमिन को जन्नत मिलने वाली है। दुनिया में उसे महल मिले या ना मिले, उसके लिए अपनी जान कुर्बान नहीं करता है वो। दुनिया में उसे मनसब मिले या ना मिले, उसके लिए अपनी जान और अपना माल वो कुर्बान नहीं करता है। वो लोग धोखे में है, वो लोग खसारे में हैं जो अपना माल दे दे करके कुर्सियां हासिल करते हैं, जो रिश्वत दे करके मनसब हासिल करते हैं, वो लोग खसारे में हैं जो दुनिया के लिए, माल के लिए अपनी जान कुर्बान कर देते हैं। ये जान जो कुर्बान होनी चाहिए किस लिए? इसलिए कि अल्लाह ताला उसे जन्नत देगा। फमन ज़ुहज़िहा अनिल नारी व उदखिल अल जन्नत फ़क़द फ़ाज़। जो शख्स जहन्नम से दूर कर दिया गया
اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ انسان کامیاب ہو گیا. تو بیان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون, اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں, مارے جاتے ہیں اور مرتے ہیں, قتل کیے جاتے ہیں اور قتل کرتے ہیں. ومن اوفا بعہدہ من اللہ, جس شخص نے اللہ تعالیٰ سے جو عہد کیا ہے اس کو وہ شخص پورا کر دے رہا ہے, تو یہ سوچ لے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو بیع کیا ہے اس بیع کے اندر وہ کامیاب ہو گیا. ساتھیو, اس آیت کا شان نزول کیا ہے؟ شان نزول کیا ہے اس آیت کا؟ تفسیر کی کتاب تفسیر طبری اٹھا کر کے دیکھیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بیعت عقبہ کے موقع پر انصار سے بیعت کر رہے تھے, کس بات پر بیعت کر رہے تھے؟ کہ ہاں ہم تمہارے یہاں چلنے کے لیے تیار ہیں, لیکن شرط یہ ہے کہ میری حفاظت اسی طریقے سے تم کرو گے جس طریقے سے اپنے بال بچوں کی حفاظت کرتے ہو. اور یہ احساس ہو گیا تھا انصار کو کہ محمد, اللہم صلی علی محمد, اس لیے کہ وہ محمد کو پناہ نہیں دے رہے تھے, وہ رسول اللہ کو پناہ دے رہے تھے. وہ محمد ابن عبداللہ کو اپنے یہاں نہیں بلا رہے تھے, وہ محمد رسول اللہ کو اپنے یہاں بلا رہے تھے. لمبی بحث چلتی رہی, آخر میں حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اتنی لمبی بات سے اب کیا فائدہ ہے؟ اشترط لنفسک ولربک ما شئت, آپ یہ بتائیے کہ اپنے رب کے لیے آپ کیا شرط لگاتے ہیں اور خود اپنے لیے آپ کیا شرط لگا رہے ہیں کہ ہمیں آپ کے رب کے ساتھ کیا معاملہ کرنا ہوگا, اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا اور آپ کے لیے کیا کرنا ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اختصار کے ساتھ دو باتوں میں جواب دیا کہ رب کے لیے یہ شرط لگا رہا ہوں کہ اس کی عبادت کرنا, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا, یہ چیز ہے. اور میرے لیے اپنے لیے یہ شرط ہے کہ جس طریقے سے تم اپنے بال بچوں کی حفاظت کرتے ہو, اپنی عزت کی حفاظت کرتے ہو, اپنے جان کی حفاظت کرتے ہو, ایسے بلکہ اس سے بڑھ کر کے تم میری حفاظت کرنا. حضرت عبداللہ ابن رواحہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بتائیے تو پھر ہمیں اس کے بدلے کیا ملنے والا ہے؟ یہ تو آپ کے رب کا معاملہ ہو گیا اور یہ آپ کا معاملہ ہو گیا, لیکن ہمیں اس کے بدلے کیا ملے گا؟ آپ نے فرمایا الجنہ, تمہیں اس کے بدلے جنت ملنے والی ہے. حضرت عبداللہ ابن رواحہ نے کیا کہا؟ ربح البیع, ربح البیع, لا نقیل ولا نستقیل, لا نقیل ولا نستقیل. یہ تجارت بڑی کامیابی کی ہے, اس میں بہت بڑا فائدہ ہے, ہم نہ تو اس بیع کو کبھی, اس خرید و فروخت کو کبھی ختم کریں گے اور نہ آپ سے ختم کرنے کا مطالبہ کریں گے. تو ساتھیو, عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اسلام کی نظر میں اصل چیز کیا ہے خزانہ؟ کہ انسان اپنا دین اور ایمان کھو دے, نہ یہ کہ انسان اپنی دنیا اور اپنا مال کھو دے. ساتھیو, یہ بات ذکر کرنے کا جو میرے ذہن میں یہ بات آئی ہے اس کی وہی وجہ ہے کہ آج مادیت کی دور میں ہر طرف سے پڑھا لکھا چھوٹا بڑا, عالم غیر عالم, ہر ایک کی دور مادے کی طرف ہے. ہر ایک کی سب سے پہلی سوچ یہ ہوا کرتی ہے کہ اسے اس سے دنیا میں کیا فائدہ حاصل ہو. لیکن ذرا اس طرف دیکھیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتائیے, ایک شخص سعودیہ آیا, کہیں پر نوکری کرتا ہے وہ کامیاب نہیں ہوتا, کوئی تجارت کرتا ہے وہ کامیاب نہیں ہوتا, کوئی کام شروع کرتا ہے وہ کامیاب نہیں ہوتا, ہم اس کے بارے میں کیا کہیں؟ ایک مہینہ, دو مہینہ, چھ مہینہ یہاں رہا اور یہاں سے چلا گیا, ہم کیا کہیں گے؟ بڑا ناکام رہا یہ, جو ایجنٹ کو دے کر کے آیا تھا وہ بھی پورا نہیں کر سکا. لیکن کیا ساتھیو, اگر کوئی شخص سعودیہ میں آ کر کے اللہ اگر صرف حج کر لیتا ہے, صرف عمرہ کر لیتا ہے اور وہ مومن ہے, تو اللہ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی اور کامیابی کوئی نہیں ہو سکتی. یہ بتائیے, ہندوستان میں رہ کر کے اسے 200,000 رکعت پڑھنے کے لیے کتنا وقت درکار ہے؟ کتنی دیر لگے گی 200,000 رکعت نماز پڑھتے ہوئے, پڑھنے کے لیے اس کو؟ اور مکہ مکرمہ میں جا کر کے
पांच मिनट के अंदर वो दो रकात नमाज पढ़ लेता है। अल्लाह कामयाब है, कामयाब नहीं है, लेकिन मुश्किल यह है कि हम सिर्फ मादे की नाहियत से सोचते हैं। इस हदीस के ऊपर गौर कीजिए जो सही मुस्लिम शरीफ वगैरह में है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये बताओ मुफलिस कौन है। साहबा ने क्या कहा, मुफलिस वो है जिसके पास ना दीनार है ना दिरहम है, बड़ा परेशान है, बड़ा बदनसीब है। आपने फरमाया मेरी उम्मत का बदनसीब वो नहीं है, मेरी उम्मत का मुफलिस वो नहीं है। कौन है मुफलिस? जो दुनिया में बड़े पैसे कमाया है, बड़ी जागीर बनाई है, और यही नहीं बल्कि नमाज भी पढ़ा, रोजा भी रखा, हज भी किया, लेकिन उसके साथ साथ किसी का माल देख करके उसकी राल टपक जाया करती थी। अल्लाह के सामने आएगा, किसी को मारा है, किसी को गाली दिया है, किसी का माल खाया है, किसी के साथ जुल्म किया है, अल्लाह तबारक व तआला मजलूमों को उसकी नमाज, उसके रोजे, उसका हज, उसकी जकात सारा का सारा दे करके उसे जहन्नम में डाल देगा। यह है असल मुफलिस साथियों। तो वो आदमी जो यहां पर आया और कामयाब नहीं हुआ, वापस चला गया, वो आदमी खसारे में नहीं है। हमारी नजर है उसकी तरफ, उसके साथ शफकत के साथ पेश आना चाहिए, लेकिन असल खसारे में वो शख्स नहीं है। असल खसारे में कौन है कि जो सऊदीया आया, मकादिम दावा की तरफ से उसे बार बार दावतें दी जाती रही, वो शिर्क के अंदर मुब्तला था, और 10 साल 15 साल 20 साल रहने के बावजूद भी वापस जाता है, तो या अली मदद, या गौसे आलम और दाता ही के नारे लगा रहा है, या अल्लाह के नारे नहीं लगाता है। सबसे बड़े खजारे में वो है, अगरचे उसने बहुत कुछ सऊदीया में कमा लिया, वल्ला उससे बड़े खजारे में और कोई आदमी नहीं है कि उसे बुलाया जा रहा है, दावतें दी जा रही है, सुन रहा है, लेकिन जालियात तरफ आने के लिए तैयार नहीं होता। सबसे बड़े खसारे में वो, वल्लाह वो इस लायक है कि आप लोग उसके ऊपर चंदा करें। चंदा किस चीज का? कि एक बात कोई आप जाकर के बता दे, फला आदमी कोई उसे किताब हदीये में दे दे, तीसरा आदमी कोई उसे कैसे पहुंचा दे। क्यों? हो सकता है किसी जरिए से अल्लाह ताला उसको हिदायत दे दे। तो सबसे बड़े खसारे में वो इंसान है। एक बार अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे किराम के झुरमुट में बैठे हुए थे। मैं जरा अपने उन भाइयों को मुतवज्जे करूंगा जिन्हें अल्लाह ताला ने औलाद नहीं दी है। वल्लाह सऊदीया के गोशे गोशे से मैं नाम तक जानता हूं लोगों का, और इधर उधर से भी हमारे भाई भी, हमारी बहनें भी टेलीफोन पर शिकायत करती रहती है कि मौलाना आज 5 साल हो गए, 8 साल हो गए, 10 साल हो गए, औलाद नहीं हुई। जरा वो सुनेंगे इस चीज को। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐ लोगों, ये बताओ वो शख्स कौन है जिसका कोई वारिस नहीं, जिसे अरबी जुबान में रकूब कहा जाता है, कि जिसका कोई वारिस ना हो। बड़ी मुसीबत है कि हमारे यहां इसके लिए एक गैर शरई नाजायज तरीका ईजाद हो गया। वो क्या है कि किसी दूसरे के बच्चे को अपना बेटा और अपना बेटी अपनी बेटी बना लेते, और इसके लिए नऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक बसा औकात नाजायज काम भी लोग करते हैं, लेकिन उन्हें यह सोचना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला जिसे ना दे उसे दुनिया में कोई आदमी दे नहीं सकता। बड़ी अच्छी बात कही मेरे एक पाकिस्तानी मिलने वाले भाई थे, 6 साल 7 साल हो गए उन्हें कोई औलाद नहीं हुई, सऊदीया में आए और अपनी बीवी को जब वापस ले करके गए तो उनकी फूफी या उनकी खाला ने कहा कि बेटा तेरा दाता के दरबार पे चले जाते, हो सकता है कि अल्लाह ताला तुम्हें कोई बेटा कोई औलाद दे देता। उन्होंने क्या कहा, क्या कहा उन्होंने? कहा कि ऐ खाला जान, मैं जिस दरबार से होकर के आया हूं, अगर उस दरबार से मुझे बेटा और बेटी नहीं मिला, मुझे और दरबार से नहीं चाहिए। यह होना चाहिए साथियों। और अल्लाह का करना यह कि जब अल्लाह ताला उन्हें देना शुरू किया है
तुम्हें माने हमर बोलियां इस्तेमाल करनी पड़ी है। फिर जब सिलसिला शुरू हो गया है तो बेटे और बेटी की पैदाइश का, तो अर्ज करने का मकसद हमारे वो भाई और बहने जो इस नाहिये से परेशान है, या अभी भी हमारे एक भाई ने टेलीफोन किया, हमारे एक मिलने वाले हैं कि ये दूसरा या तीसरा उनका बच्चा है जो इंतकाल कर जा रहा है, दूसरा या तीसरा बच्चा वो भी पैदा होने से पहले ही, आज आज की बात है, डिलीवरी के लिए लेकर के जा रहे हैं हॉस्पिटल। जब औरत पहुंचती है उनकी बीवी, वहां पहुंचने के बाद डॉक्टर ने कहा कि बच्चे का पेट ही में इंतकाल हो गया है। अभी टेलीफोन किया हमारे मुझे और वो लोग रो रहे हैं। कोई बात नहीं, कोई परेशानी की बात है, गम की बात है। उस औरत के गम को हम और आप नहीं बता सकते, लेकिन एक मोमिन होने के नाते उसे यह तसल्ली रखना चाहिए कि ये मेरे लिए बेहतर है, ये मेरे लिए बेहतर है। इस सिलसिले में मुसनद बज्जार और मुसनद हाकिम में हजरत अबू हजरत बुरैदा रजी से एक रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसार से बड़ी मोहब्बत किया करते थे और अंसार के बीमारों की इयादत किया करते थे, उनके यहाँ किसी का इंतकाल हो तो उसकी ताजियत के लिए जाया करते थे, वैसे भी जियारत करते थे। एक अंसारी औरत के बारे में मालूम हुआ कि उसका इकलौता बेटा था। कौन? इकलौता बेटा। जरा सोचिए साथियों, किस कदर अपनी माँ को प्यारा होगा वो, और जबकि उससे पहले दो तीन चार पांच बच्चे इस दुनिया से जा चुके हो, तो वो बच्चा अपनी माँ को कितना प्यारा होगा। लेकिन बाद में इतना मिली कि अपनी माँ का जो इकलौता बेटा था वो भी दुनिया से चला गया और उसे बड़ी तकलीफ है, रो रही है वो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी इयादत उसकी ताजियत के लिए गए और जब घर के करीब पहुंचे तो लोगों ने कहा कि अल्लाह के रसूल सब तशरीफ ले आए हैं। उसके पास जाकर के आपने कहा अमा इन्नहु बलगनी अन्नकि जज़अति अला इब्निकी, मुझे मालूम हुआ है कि तुझे अपने बेटे की वफात पर बहुत गम है, तू बहुत परेशान हुई है, बड़ रो रही है। आपने फरमाया ऐ अल्लाह के बंदी, अल्लाह ताला से डर और सब्र से काम ले। उसने कहा ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं क्यों ना परेशान हूं, मैं क्यों ना रोऊं, मैं तो रकूब हूं, रकूब यानी जिसका कोई वारिस नहीं है, मेरा कोई बच्चा जिंदा रहता ही नहीं, पैदा होता है और मर जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐ अल्लाह की बंदी परेशान ना हो, तू रकूब नहीं है, रकूब तो मेरी उम्मत का वो शख्स है जिसकी कोई औलाद उसकी जिंदगी में मरती नहीं है, जिसकी कोई औलाद उसकी जिंदगी में मर ना जाए, सारी औलाद जिंदा रहे। तो इसका मतलब रकूब वो है। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मेरी उम्मत का कोई मर्द या मेरी उम्मत की कोई औरत अगर उसके तीन बच्चे इस दुनिया में से चले जाएं उसकी जिंदगी में और वो सब्र कर ले और सवाब की नियत रखे, तो अल्लाह तबारक व तआला उन बच्चों को उसके लिए जहन्नम से आर बना देगा। हजरत उमर रजी तो वहां पर थे, पूछा ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या दो से काम नहीं चलेगा, तीन होना जरूरत? ने फरमाया चलो जिसके उसकी जिंदगी में अगर अल्लाह तबारक व तआला उस साथियों अर्ज करा है, असरफ वो शख्स नुकसान में नहीं जिसके बदले इस दुनिया जिसके बच्चे इस दुनिया से उसकी जिंदगी में चले जा रहे हैं, बल्कि नुकसान में तो वो शख्स है जिसके सारे बच्चे मेरी तरह जिंदा है, दुनिया से कोई अभी गया नहीं। तो अर्ज करने का मकसद नऊज बिल्लाह तमन्ना नहीं है कि मरे, अर्थ करने का मकसद यह है साथियों कि एक मोमिन को हमेशा इस पर नजर रखना चाहिए कि आखिरत में उसे कौन चीज काम आने वाली है। साथियों एक हदीस सुनो, अबू दाऊद की ओर सुनिए, फतह मक्का फतह खैबर के मौके पर जाहिर बात है बहुत कुछ मालो दौलत मुसलमानों को आया और क्या काम किया कि सहाबे इकराम आपस में एक दूसरे से खरीदो फरोख्त, चलो भाई तुम्हें घोड़ा मिला है हमें घोड़ा बेच दो अपना, चलो फला को कपड़ा मिला है मुझे कपड़ा, यानी एक दूसरे तिजारत करने लगे। एक सहाबी नमाज के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिदमत में हाजिर होते हैं और कहते हैं ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज हमें जितना फायदा हुआ है
कि पूरी फौज में जितने लोग हैं उतना फायदा किसको भी नहीं, किसी को नहीं हुआ। कहा वो क्या फायदा हो? कहा मैं सुबह से बराबर बेचता और खरीदता रहा, बेचता खरीदता रहा, यहां तक कि 300 उकिया, 300 उकिया साथियों, एक उकिया हमारे ख्याल से 40 दिरहम का होता है ना सर, एक उकिया 40 दिरहम का है, जरा सोचें 300 उकिया वो शख्स हासिल कर ले रहा है एक दिन में चांदी। आप सरसर ने फरमाया क्या मैं तुम्हें ना बतलाऊं कि जो इससे भी फायदे की चीज है, जो शख्स इससे भी फायदे में है, क्या तुम्हें वो ना बतलाऊं? कहा अरे अल्लाह से जरूर बतलाइए ताकि उसके लिए मैं कोशिश करूं, शायद मुझे 300 से ज्यादा उकिया हासिल हो जाए। आपने फरमाया नमाज के बाद, फर्द नमाज के बाद, फर्द नमाज के बाद, या कहिए फर्द नमाज के अलावा दो रकात सुन्नत इंसान पढ़ ले, वो 300 उकिये से ज्यादा है। देखें आपने उस फायदे को झुठलाया नहीं, लेकिन ये बताया कि इस फायदे के मुकाबले में ये फायदा तुम्हारे नजदीक ज्यादा है। जरा मुसनद बज़ार की उस हदीस के ऊपर और तबानी औसत की उस हदीस के ऊपर भी गौर कीजिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं पर जा रहे थे, एक कब्र पर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस कब्र के पास खड़े हो गए, देखा अभी इसे आज ही कल दफन किया गया है। आपने फरमाया कि दो हल्की रकात नमाज जिसे तुम आसान समझते हो, कितना? दो हल्की रकात नमाज जिसे तुम आसान समझते हो, इस कब्र वाले के नजदीक दुनिया से बेहतर है। जरा सोचें आप। तो अर्ज करने का मकसद यह है साथियों, इस सिलसिले में हदीसें और बहुत ज्यादा हैं, लेकिन मैं आपके सामने अब उन तमाम बातों को खत्म करके इस तरफ आ रहा हूं कि आखिर हकीकी फायदा जो है, उस फायदे तक हम किस तरीके से पहुंच सकते हैं, और जो असल नुकसान है उस नुकसान से हम किस तरीके से बच सकते हैं। और मैं चाहूंगा कि जरा मेरे मुसलमान भाइयों द्वारा इस पर अच्छी तरीके से गौर करें, और इस मादियत के दौर में मुकम्मल तौर पर नहीं तो कम से कम अपनी जिंदगी का कुछ हिस्सा इस तरफ भी लाने की कोशिश करें और इस फायदे के बारे में सोचते हैं। आप लोग देखिए पहली चीज साथियों ये कि इंसान की हमेशा ये ख्वाहिश होनी चाहिए कि वो रिबह हकीकी जो है, हकीकी फायदा उसे हासिल करने की कोशिश करें, उसके लिए तैयारी करे और अपने नफ्स को अपने वक्त को अल्लाह ताला की इताअत में लगा दे। क्यों? ये सोचे कि ये जिंदगी क्या है सारी, चंद मिनट की, इस जिंदगी के 10 20 25 50 साल की नेमत और 50 साल 60 100 साल का आराम जहन्नम के एक गोते के बराबर भी नहीं रहा। जरा सोचें आप, क्या आप लोग बार बार वो हदीस सुनते नहीं आए हैं कि यूता बिअनअम अहलि दुनिया, दुनिया के अंदर जो सबसे ज्यादा नेमत पे पला होगा उसे अल्लाह ताला कयामत के दिन बुला करके जहन्नम में सिर्फ एक गोता लगा देगा बस, यानी एक मिनट भी नहीं, चंद सेकंड की बात है। और जब उसे दोबारा निकाला जाएगा तो उससे पूछा जाएगा कभी तुम्हें आराम भी मिला है कि नहीं मिला है, तो वो क्या कहेगा? अरे अल्लाह ताला मुझे दुनिया में कभी कोई आराम नहीं मिला। जरा सोचे कि इस दुनिया की 60 साल की 70 साल का आराम और 70 साल का फायदा आप एक तरफ रख दें और आखिरत के एक लम्हा के आराम के मुकाबले में भी नहीं, तो भला बताइए वो शख्स किस कदर अकलमंद कहा जाएगा जो आखिरत के लिए तो कोशिश नहीं करता और दुनिया के लिए पीछे पड़ा हुआ। अल्लाह तबरतला इरशाद फरमाता है वमा हादिहिल हयातु दुनिया इल्ला लईबुन वला व इन्नद दारल आखिरत लहियल हयवान लव कानू यअलमून। ये दुनिया की जिंदगी खेल तमाशा है और हकीकी जिंदगी तो आखिरत की जिंदगी, काश के लोग जानते, काश के जानते कि हकीकी जिंदगी आखिरत की जिंदगी है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है वमा उतीतुम मिन शैइन फमताउल हयातिद दुनिया, जो कुछ तुम्हें दुनिया में मिला है ये दुनिया की जेबो जीनत और जिंदगी है,
والآخرت خیر وابقا، اور آخرت اس سے بہت بہتر اور باقی رہنے والی ہے، لو کانو یعلمون، کاش کے وہ لوگ جان جاتے. انسان اس کے اوپر سوچے کہ دنیا کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بخاری شریف میں ہے کہ 100 درے کوڑا رکھنے کی جگہ جو دنیا میں ہے، ساتھیوں کتنے میٹر ہوگی؟ 1 میٹر بھی نہیں ہوگی. ذرا سوچنے کی بات ہے، جنت کی اتنی زندگی، اتنی زمین دنیا اور دنیا کی ساری نعمت سے بہتر ہے، بلکہ اس سے بھی آگے بڑھئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم سمندر کے اندر اپنی انگلی ڈالو، انگلی ڈال کر کے ایسے نکال لو جتنا پانی تمہاری انگلی میں آ رہا ہے، شاید ایک قطرہ پانی بھی نہیں آئے گا. ساتھیوں، ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح ہے؟ آپ انگلی ڈال کر کے ایسے نکال لیجئے، آپ کی انگلی میں ایک قطرہ پانی بھی نہیں آئے گا. آپ نے فرمایا دنیا آخرت کے مقابلے میں، جنت کے مقابلے میں ایسی ہی ہے. کیا آپ یہ پڑھتے نہیں ہیں؟ آپ یہ سنتے نہیں ہیں؟ آپ کا اس پر ایمان اور یقین نہیں ہے؟ لیکن پھر بھی آخر ہم سے کوتاہی کیوں؟ ذرا سوچیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کی جو تربیت کی تھی اسی بات پر کی تھی. آپ نے ارشاد فرمایا ہمارے وہ بھائی جن سے فجر کی نماز نہیں پڑھی جاتی ہے، واللہ ہماری وہ بہنیں جن سے فجر کے لیے اٹھنے میں کوتاہی ہوتی ہے، انہیں میں خصوصی مخاطب کروں گا، اور جو لوگ یہاں پر نہیں ہیں آپ کا فرض ہے کہ آپ ان تک یہ بات پہنچائیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد صحیح بخاری شریف میں ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، کہ رکعت الفجر خیر من الدنیا وما فیہا. ذرا سوچیں ساتھیو، فجر کی 2 رکعت سنت فرض نہیں، فرض کا تو بڑا اونچا مقام ہے. رکعت الفجر، فجر کی 2 رکعت سنت جو ہے دنیا اور دنیا کی ساری نعمت سے بہتر ہے. دنیا کی ساری چیزوں سے صرف 2 رکعت نماز بہتر. کیا آپ نے یہ نہیں سنا؟ آپ یہاں آتے ہیں اور شوق سے آتے ہیں، لیکن آپ کے پڑوس میں آپ کا ایک ساتھی رہتا ہے، آپ کے ساتھ کام کرنے والا رہتا ہے، لیکن اسے آپ کو یہاں لانے کے لیے کہتے ہوئے شرم آتی. کیوں؟ ڈر ہے کہیں الٹ کر کے وہ کوئی بات جواب ہماری بات کا نہ دے دے، ہے کہ نہیں؟ آپ مانتے ہیں کہ اس کا عقیدہ خراب ہے، لیکن صحیح عقیدے کی ایک کتاب اور ایک کیسٹ آپ اسے نہیں پیش کرتے، شرماتے ہیں. کیا آپ نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو وہ حدیث نہیں سنی جو صحیح مسلم شریف وغیرہ میں کہ لَعَنْ يَحْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمْرِ النَّعَمْ، اگر تیرے ذریعے اللہ تعالیٰ ایک شخص کو بھی ہدایت دے دے، ایک شخص کو بھی ہدایت دے دے تو تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بھی بہتر ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہماری یہ خواہش ہونی چاہیے، ہمیں یہ حس ہونی چاہیے، ہمیں یہ طلب ہونی چاہیے کہ ہم اسی چیزوں کو یاد کریں اور پڑھیں اور انہیں ویسے ہی عمل کریں جو ہمیں اس دنیا کے خسارے سے نکال کر کے آخرت کے فائدے تک پہنچا دے. کیا آپ نے حضرت ابو دحدہ رضی اللہ تعالی عنہ کا قصہ نہیں سنا ہے؟ مسند احمد کے اندر ہے کہ ایک صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، فلا صحابی، فلا ساتھی، ان کے کھجور کا درخت میرے باغ کے قریب پڑ رہا ہے اور میں وہاں سے اپنے باغ کے کنارے دیوار کھینچنا چاہتا ہوں، اور ان کے درخت کی وجہ سے میں دیوار نہیں کھینچ پا رہا ہوں، آپ ان سے کہہ دیجئے کہ اپنے کھجور کا درخت ہمیں بیچ دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بلایا، کہا کہ یہ کھجور کا درخت بیچ دو یا اپنے بھائی کو دے دو، اللہ تعالیٰ تمہیں اس کے بدلے جنت میں ایک درخت دے گا. کہے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو نہیں ہو سکتا، کیا مجبوری رہی ہمیں؟ نہیں کیا مجبوری تھی ان کے سامنے، ہم ان کے بارے میں بدنی کے شکار نہیں. ایک صحابی
जिनके बाग में 300 खजूर के दरख्त थे। कितने साथियों? 300 खजूर के दरख्त थे। जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह फरमान सुना कि ये खजूर का दरख्त अपने भाई को दे दो, अल्लाह ताला इसके बदले तुम्हें जन्नत में खजूर का दरख्त देगा, और ये सुनते हैं तो भागे भागे उस सहाबी के पास गए, कहे कि ये बताओ अपने इस दरख्त को हमारे बाग के वक्त नहीं बेचोगे तुम? मेरा पूरा बाग ले लो जिसमें 300 खजूर के दरख्त हैं और मुझे ये खजूर का दरख्त दे दो। जाहिर बात है कौन बेवकूफ है जो इस पर राजी नहीं होगा। फौरन राजी हो गए, फौरन राजी हो गए, कहा कि ठीक है ये दरख्त ले ले, ये दरख्त मुझे दे दो और ये मुझे 300 दरख्त ले दो तुम। चुनांचे राजी हुआ तो हज़रत अबू दहदा रजी अल्लाह तआला अन्हु जाते हैं और अपने बाग में दाखिल भी नहीं हुए। बाद रवायत के मुताबिक बाग के दरवाजे पर खड़े होकर के उम्मे दहदा से कहते हैं, ऐ उम्मे दहदा इस बाग से निकल आओ, इसलिए कि इस बाग को हमने जन्नत में एक दरख्त के बदले इस बाग को हमने बेच दिया है। चुनांचे उम्मे दहदा क्या कहती हैं, रब हल बड़े, रब हल बड़े, रब हल बड़े, ये खरीदो फरोख्त बड़ी कामयाबी की है, बड़े फायदे की है, हमारा इसमें बड़ा फायदा। चुनांचे बाद रवायात के मुताबिक इस किस्से की तफसीलात पढ़िए तो आपको मालूम होगा कि उम्मे दहदा ने देखा कि खजूर का जो गुच्छा बच्चों के हाथ में है उसको भी वहीं पर रख दिया और खाली हाथ निकल करके चली आई। सिर्फ एक दरख्त को जन्नत के, एक दरख्त जन्नत में मिलना चाहिए, बाकी 300 दरख्तों को बेच दिया है। आखिर क्यों ये, आखिर क्यों? इसलिए कि उनके सामने वो फायदा अजीज था जो कहां पर है, आखिरत में है। दुनिया के फायदे की और दुनिया के नुकसान की उनको फिक्र नहीं थी। यह तो पहली चीज हुई साथियों कि इंसान को बल्कि इसका अपने को आदि बनाना चाहिए। अल्लाह ताला ने जो हमें आपको कुछ करने का हुक्म दिया है वो मुश्किल नहीं है करना, फर्क यह है कि हमारी तबीयत उससे के आदि नहीं है। मिसाल के तौर पर यह बताइए, आज अजान होती है, दुकानों को बंद करके हमारे तीन किस्म के भाई हैं। एक भाई जो है दुकानें बंद करके अपने कमरे में चले जाया करते है ना, दूसरे भाई वो हैं जो दुकानें बंद करके बाहर रोड पर खड़े हो जाते हैं, गपशड़ाका करते रहते हैं, और तीसरे हमारे किस्म के भाई वो हैं जो मस्जिद के पास, मस्जिद के दरवाजे और हमाम के पास आकर के खड़े होकर के गप करते रहते हैं। जब देखते हैं कि जमात खड़ी हो गई है, खड़ी होने का वक्त है, तो जल्दी जल्दी वजू करके मस्जिद में जाते हैं। है बात सही कि नहीं सही? लेकिन कुछ भाई ऐसे भी हैं, एक आध ही 200 में मिलेंगे, जो अदान हुई इंतजार भी करते रहते हैं, अदान हुई और सीधे मस्जिद पहुंच गए। आया लोगों में फर्क है कि फर्क नहीं? जो सीधे मस्जिद पहुंच गया है और जो घर चला गया है, क्या घर वाला मस्जिद नहीं जा सकता? जा सकता है, लेकिन क्या है उसकी तबीयत इसकी आदि नहीं। जो हम्माम के दरवाजे पर खड़े होकर के बातें कर रहा है वो मस्जिद में नहीं जा सकता? जा सकता है, लेकिन उसकी तबीयत इसकी तबीयत उसकी उस वो इस बात का आदि नहीं है। तो अर्ज करना अपने आप उसका आदि बनाना चाहिए। दूसरी बात साथियों जिससे हम ये फायदा हासिल कर सकते हैं वो ये है कि हर इंसान, देखिए दुनिया का ताजिर है, आप में अगर कोई दुकान वाला है तो अच्छी तरीके से जानता होगा, अच्छी तरीके से जानता होगा कि हर दुकानदार साल में या महीने में अपने दुकान का हिसाब करता है, करता है ना? क्यों? यह देखता है कि उसे फायदा हुआ है कि नुकसान हुआ। अगर फायदा हुआ है तो और क्या तरीका अपनाए कि अगर 10% इस साल फायदा हुआ है तो उसका फायदा 15% और 20% क्यों ना हो जाए। है बात सही कि नहीं सही? और अगर नुकसान हुआ है तो यह सोचे कि आखिर किस वजह से मेरा नुकसान हुआ, कहां कभी गलती हुई है, कहां कोताही हुई है कि हमें नुकसान हो गया। साथियों असल आप भी आखिरत के ताजिर हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनु हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, आप भी इस बात के हकदार हैं कि आप सोचें
कि आया दीन के मामले में आखरत की तिजारत जो आप कर रहे हैं आपसे कुछ कमी और ज्यादती तो नहीं हो रही है, कुछ नुकसान तो नहीं है आपका। आप अपना मुहासबा करें कि आज आपकी तकबीरें उला छूटी है क्या छूट गई है, ये मुहासबा करना है आपने। अगर आप इसका मुहासबा नहीं करते हैं तो इसका मतलब है कि आप कभी भी कामयाब नहीं। जरूरी है कि इंसान मुहासबा करे, और अल्लाह तबारकुल्लाह आपको मुहासबे की दावत देता है। या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाहा वलतंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो अल्लाह ताला से डरो और हर शख्स ये देखे कि कल के लिए उसने क्या भेजा है। सोचे आप रात को जब सोने जाएं तो सोने से पहले सोच ले कि आज आपने कुरान मजीद की तिलावत की है कि नहीं की है। आज आपसे अगर सुन्नत छूट गई है दोहर की या मगरिब की या ऐशा की तो उसकी वजह क्या है। आज फजर की सुन्नत आपको नहीं मिल सकी तो उसकी वजह क्या है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक मजलिस में बैठे हुए हैं, सही मुस्लिम शरीफ में है और बुखारी शरीफ में हदीस मुख्तसर है, एक मजलिस में बैठे हुए हैं कि हज़रत शायद इमरान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि अबू हुरैरा बयान कर रहे हैं और यह हदीस जान बूझ करके मैं आपके सामने रख रहा हूं इसलिए कि यहां रह करके हम लोग इस बारे में बड़े कोता बहुत कोता नजर आते हैं। हज़रत अबू हुरैरा बयान कर रहे हैं कि जो शख्स जनाजे की नमाज पढ़ता है अल्लाह ताला उसे एक किरात के बराबर सवाब देता है। और किरात कितना है? ओहद पहाड़ के बराबर है। तो देखे ओहद पहाड़ कितना है। जो आदमी जनाजे की नमाज पढ़ता है यहां तो हम कहते हैं कि हमारा क्या होने वाला, हमारा उससे क्या ताल्लुक है, न हमारा रिश्तेदार है, न हमारा मिलने वाला है, न हमसे जान पहचान है, आखिर हम उसके जनाजे की नमाज पढ़कर क्या करेंगे। है बात सही कि नहीं सही है? नहीं। मुसलमान है कोई भी है आप उसके जनाजे की नमाज पढ़िए तो आपको कितना सवाब मिलेगा साथियों, एक किरात मिलेगा। और एक किरात कितना होता है? एक कुंटल होगा, दो कुंटल होगा, तीन कुंटल होगा, कितने कुंटल होगा साथियों बोलिए, कितने कुंटल होगा जी? यानी कम से कम हम और आप उसका वजन नहीं कर सकते। और जो आदमी जनाजे के साथ जाता है और दफन करके आता है उसे दो किरात मिलने वाले हैं। उसे कितना मिलने वाला है? दो किरात मिलने वाला है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने कहा कि अबू हुरैरा भी अजीबोगरीब बातें बयान करते रहते हैं। अबू हुरैरा भी अजीबोगरीब बातें बयान करते रहते हैं। जरा हज़रत आयशा से जाकर के पूछ करके आओ तो ये बात सही है। रवायत के अंदर है कि इस दरमियान हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर इस कदर परेशान थे, इस कदर उलझन में थे। किस लिए उलझन में थे? इसलिए नहीं कि इस बात का उन्हें इल्म नहीं था, इसलिए उलझन में थे कि इसके ऊपर आज तक उन्होंने अमल नहीं किया। यह मुहासबा देखिए साथियों, रवायत में है कि कंकड़ियों को लेकर के इस पूरी मुद्दत में अपने हाथ के अंदर उलट फेर करते रहे और सोचते रहे। इतने में वो शख्स जो हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा गया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पूछ करके आता है तो उन्होंने कहा कि सदका अबू हुरैरा, अबू हुरैरा सच कह रहे हैं, हमने भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही सुना है। और जब आकर के हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर से ये बात बयान की है साथियों तो वो कहते हैं उस कंकड़ी को उठा करके से फेंक दिया और कहने लगे कि लकद फरतना फी करारी तकदीरा, कितने किरात हैं जो हमसे छूट गए हम उनको नहीं हाजिर कर सके। तो अर्ज करने का मकसद यह है साथियों कि दूसरी चीज यह है कि मुसलमान होने के नाते हमें और आपको अपना मुहासबा करना चाहिए। तीसरी चीज साथियों जरा गौर करेंगे, जो आदमी आखिरत के फायदे के बारे में सोच रहा है उसे अपने तौर पर एक इज्जत महसूस करनी चाहिए, अपने आप को किसी से कमतर नहीं समझना चाहिए। मालदार से मालदार आदमी हो,
बड़े से बड़े मनसब वाला हो, बड़े से बड़ा ताजिर हो, लेकिन उसके सामने अपने को एहसास कमतरी का शिकार नहीं होना चाहिए। ये हमारी बहुत बड़ी कमजोरी है साथियों कि हम एहसास कमतरी के शिकार होते हैं। किसी मालदार के सामने, किसी बड़े मनसब वाले के सामने, किसी अमीर के सामने, किसी वजीर के सामने, अगर जे वो शख्स बिदाती ही क्यों ना हो, बेनमाजी ही क्यों नहीं है, कबूरी ही क्यों नहीं, मुशरिक ही क्यों नहीं है, फिर भी हम उसके सामने अपने आप को कमतर, ये बात बिल्कुल गलत होना चाहिए कि आप एहसास कमतरी के शिकार ना हो, बल्कि आप ये कहें कि उसके पास मिस्कीन है, वल्लाह वो मिस्कीन है, सबसे बड़ा फकीर वो है कि दुनिया में उसके पास तो इतना ज्यादा है लेकिन आखिरत के लिए आज तक उसने कुछ भी नहीं। कारून का किस्सा पढ़े आप, जरा सोचे आप, किस तरह माल था उसके पास। आज के हमारे ख्याल से मालदार आदमी के पास भी उतना कुछ मौजूद नहीं होगा। وَإِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ لِلْعَصْبَةِ مِنَ الْقُوَّةِ مِنَ الْعَصْبَةِ उसके पास इतना माल था कि ताकतवर पहलवानों की जमात भी उसको मुश्किल से उठाया करती थी खजाने की कुंजियों को। जरा सोचते हैं आप कितना माल रहा होगा उसके पास, लकड़ी की कुंजियां समझ लीजिए आप, पहलवानों की एक जमात भी मुश्किल से खजाने की कुंजियों को उठा पाए, कानून के पास कितना मार रहा होगा। जरा सोचे हम उन लोगों जैसे कतान नहीं बनना चाहिए जिनसे मुतालिक अल्लाह ताला फरमाता है फखरज जी जीनत ही, अपनी जेब जीनत के साथ, अपने फौज के साथ, अपने सवारियों के साथ, अपने साथियों के साथ अच्छा लिबास पहन करके जब कौम के सामने जाता है तो जिनकी नजर दुनिया के फायदे पर थी उन्होंने क्या कहा, या लैतना मिथल मा उतिया कारून, ऐ काश के मुझे भी वही मिल जाता जो कारून के पास, जो हमारी और आपकी नजर है कि एक आदमी बेहतरीन से गाड़ी लेकर के गुजरे तो हम सोचते हैं काश के हमें भी ऐसी गाड़ी मिल जाती, हमारे बगल में है उसकी दुकान बहुत अच्छी चलती है, हम चाहते हैं काश कि हमारी दुकान भी ऐसी चलने लगे, अगरचे वो आदमी बेनमाजी और झूठा और धोखेबाज हो, हमें इसकी परवाह नहीं रहती। यही सोचा था कारून के को देख करके वो लोग जिन्हें अल्लाह ताला ने इल्म से नवाजा नहीं था, लेकिन उसके बरखिलाफ जिन्हें आखिरत का इल्म था, जो आखिरत का फायदा चाहते थे, जो हकीकी फायदा चाहते थे और जिनके सामने हकीकी नुकसान पर जिनकी नजर थी, उन्होंने क्या कहा, वैलकुम सवाबुल्लाह खैरुल लिमन आमन, बड़े बेवकूफ हो तुम लोग, पागल कहीं के, इस दुनिया की क्या हकीकत है, यह सारा माल भी आखिरत के मुकाबले में तुम्हारे नाखून में जितनी मिट्टी है, नाखून में कितनी मिट्टी होगी साथियों, एक किलो होगी जी, एक तोला होगी कितनी होगी, हमारे ख्याल से आज के पैमाने पर शायद उसको आसानी से तोला भी ना जा सके, इतने नाखून की जो मैल है जन्नत का इतना हिस्सा भी कानून के दसहा पूरा खजाने से बेहतर है। इसी ने कहा वही रकुम सबाबुल्लाही खैरुल लिमन आमन, बुरा हो तुम्हारा, तुम क्या कह रहे हो, अल्लाह ताला जो सवाब देगा वही कामयाबी की चीज है। चुनांचे हुआ क्या, अभी दोनों ग्रुप में ये बातें हो रही हैं कि कारून थोड़ी दूर आगे जाता है कि अपने पूरे साथियों के साथ, पूरे माल के साथ जमीन में धस जा रहा है, तो वो लोग क्या कहे जिनकी नजर थी। जैसे साथियों अभी मैं आम तौर पर ये जिंदा मिसाल देता हूं, जरा सोचे आप, हमारे यहां हमारे भाई जो 10 साल से रह रहे हैं उनको मालूम होगा कि आज से चंद साल पहले दिल्ली एयरपोर्ट से सऊदीया का जहाज उड़ा और आधे घंटे में है कि नहीं, उस दिन बाद लोग एयरपोर्ट से रो करके वापस गए हैं, तोड़फोड़ मचा करके गाड़ियां दे करके वापस जा रहे थे, क्यों, इसलिए उनके वीजे की आखिरी तारीख। यह दुनिया पर नजर है सारी, लेकिन अगर वही कहते कि अल्लाह ताला को यही मन दो, शायद अल्लाह ताला इसी में खैर रखे,
हथियों ये है आखिरत ब्रदर, शायद अल्लाह ताला इसी में खैर रखे। ये एक मोमिन की सोच होनी चाहिए। नतीजा क्या हुआ, अभी आधा घंटा भी एयरपोर्ट से अगर बाहर हो ही रहे थे कि वो कहने लगे कि अल्हम्दुलिल्लाह हम उस गाड़ी का जहाज में नहीं थे, है कि नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह हम उस जहाज में नहीं थे। तो अर्ज करने का मकसद, अभी जो फिरौन को वो लोग देख रहे थे वो क्या कहने लगे, अच्छा हुआ सही कह रहे थे ये लोग कि दुनिया कैसे वो दिन तुम्हारी नजर रही उनके। तो अर्ज करने का मकसद यह है इंसान साथियों कि इंसान एक मोमिन जिसे अल्लाह ने ये दौलत दी है उसे एहसास कमतरी का शिकार नहीं होना चाहिए किसी मालदार अच्छे मनसब वाले के सामने। अल्लाह एक हमारे साथी बल्कि रिश्तेदार है, यहां अच्छी नौकरी में थे, अच्छे कमाया करते थे, यहां से गए इंडिया, उनको जानते हैं, एक कंपनी में लगे हैं तो साथियों साल में 24 से 25 लाख रुपए मिल रहे हैं, कितना 24 या मामूली है साथियों जी, हम और आप शायद साल भर कमाए तो नहीं जमा कर सकते। लेकिन साथियों हमने उनसे पूछा कि ये बताइए नमाज पढ़ने का मौका मिलता है कि नहीं मिलता, इस तरीके से यहां मिल जाएगा, नमाज तो छोड़ता नहीं, अलबत्ता कभी मीटिंग रहती है तो नमाज। हमने कहा कि सुभान अल्लाह इस पैसे का क्या फायदा है भाई, क्या फायदा है इसका जिसके लिए आप नमाज को छोड़ दे रहे हैं आप। तो अर्ज करने का मकसद है कि इंसान मालदार से मालदार आदमी को देखे साथी को वो कभी एहसास कमतरी का शिकार नहीं होना चाहिए, बशर्ते कि उसकी नजर आखिरत के फायदे पर है। मैं आम तौर पर यहां लोगों की जुबान से सुना और पढ़ा किताबों में कि इब्राहिम बिन मोहम्मद अली बादशाह जो मिस्र के वाजिब बादशाहों में से है, जिसने दरिया में आकर के दरिया की ईंट ईंट से ईंट बजा दी थी, और किताबो तौहीद को शरह क्या है नहीं उससे पहले वाली तैसिर अजीज हमीद के मुअल्लिफ को तोप के सामने रखकर के जिंदा उड़ा दिया था। उसने सऊदीया के ऊपर हमला इसीलिए किया था कि यहां से जिनको बदनाम किया गया था वहाबी हुकूमत को खत्म किया जाए। अब आप मानेंगे वल्लाह यहां तक कि दरिया के अंदर दीवारों को भी नहीं उसने छोड़ा था, और बाकी उस खानदान के जितने लोग थे सारे लोगों को मिस्र लेकर के चला गया था, फतहुल मजीद के मौलिक भी उसी में थे, वहां पर वहां लेकर चला गया था। इतना बड़ा गालिम और जाबिर था। उसने सूर्या के ऊपर भी हमला किया, दमिश्क के ऊपर भी कब्जा कर लिया। उसे मालूम हुआ कि दमिश्क के जामे मस्जिद में एक मौलवी साहब बैठते हैं, उनको डराने के लिए पहुंचा वहां पर। सईद अल हरबी के नाम से मशहूर थे, उनके पैर में कुछ तकलीफ थी कि पैर को समेट करके नहीं बैठा करते थे, पैर को फैलाए रखते थे। लोगों ने कहा कि अरे इब्राहिम बादशाह आ रहा है, दर्श में मशगूल रहे और पैर जैसे फैलाए हुए थे वैसे फैलाए रहे, यहां तक कि यह कैफियत देख करके कि ना वो उठता है ना उनके उसका कोई शागिर्द उठता है, इब्राहिम बादशाह गुस्से से बाहर गया यह सोच करके इसे कत्ल कर देना है। लेकिन आखिर में जाकर के कुछ सोचता है कि आलिम को अगर हम कत्ल कर देंगे तो लोग हमारे मुखालिफ हो जाएंगे, क्या सोचा कि इसे खरीद लेना चाहिए। चुनांचे मुझसे अदब में भूल हो रही, शायद 400 लीरा दाबिया सोने के 400 सिक्के अपने एक आदमी को देकर भेजता है, कहा लोगों के सामने देना कि इब्राहिम बादशाह कह रहा है कि लीजिए और इसे अपने काम में ले आइए। साथियों लेकर के आया, लेकिन उन्होंने क्या कहा, ये आखिरत के तालिब के लिए आखिरत के फायदे पर जिसकी नजर हो और आखिरत के खसारे से बचना जो चाहता हो उसे यह इज्जत महसूस करना चाहिए। सईद हलबी ने कहा कि जिसका पैर किसी के सामने फैला होता उसका हाथ किसी के सामने नहीं बैठता। अल्लदी यमुद्दु ला यमुद्दु यदा, जो अपना पैर फैला दिया इब्राहिम बादशाह के सामने, इब्राहिम बादशाह के सामने अपना हाथ नहीं फैला सकता। तो अर्ज करने का मकसद है साथियों, अगर आप आखिरत के तालिब हैं और बनना चाहते हैं तो आपको अपने नफ्स को इज्जत देना पड़ेगा। और चौथी चीज जो हमें करना चाहिए साथियों वो ये है, किसी भी मुसीबत में
जिसका जिक्र भी थोड़े से पहले आया है, किसी भी मुश्किल में, किसी भी परेशानी में, बीमारी की है, माल की है, औलाद की है, किसी परेशानी में उबतरा हो, इंसान को इत्मीनान रखना चाहिए, अल्लाह ताला के फैसले पर राजी होना चाहिए, सब्र से काम लेना चाहिए और यह सोचना चाहिए कि यह जो सूरत हाल पेश आई है, अल्लाह ताला ने हमें जिस मुसीबत में मुब्तला किया है, यह मुसीबत हमारे लिए खैर और खैर ही है, इसमें हमारे लिए नुकसान नहीं है। मिसाल के तौर पर अगर किसी के बेटे का इंतकाल हो गया तो उसे यह सोचना चाहिए कि इस बेटे का मर जाना ही हमारे लिए बेहतर था। आप ताज्जुब करेंगे ये कैसे हो सकता है, लेकिन जो अल्लाह ताला उसके रहमानियत पर, उसके रहीम होने पर, उसके करीब होने पर, बंदों के साथ रहम करने पर उसके ईमान रखेगा, उसका इस पर यकीन होगा कि यह बच्चे का मर जाना मेरे लिए बेहतर था। क्यों? इसलिए कि आप देखते होंगे कि बहुत से लोग हैं बच्चों के बड़े हो जाने के बाद तमन्ना करते हैं काश के बचपन ही में मर गया होता है। बस सही नहीं सही है? तो ये अल्लाह ने आपके बच्चे को जो उठा लिया है, हो सकता है कि ये बच्चे की कैफियत वही रही हो जिस बच्चे का जिक्र हजरत मूसा और खिद्र अलैहिस्सलाम के किस्से में आया हुआ है। बस सही नहीं सही है ना? मैं हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाहु ताला अन्हो के शहादत का वाकया पढ़ रहा था तो तहज़ीब तारीख़े दमिश्क के अंदर मुझे एक वाकया मिला, अबू क़िलाबा, शायद अबू क़िलाबा के तर्जमे में मिला। अबू क़िलाबा हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास के बहुत बड़े शागिर्दों में हैं और बड़े ताबेईन के बड़े उलमा में अबू क़िलाबा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हो हैं, शायद उनका नाम अब्दुल्लाह इब्ने ज़ैद है, अबू क़िलाबा से मशहूर है। वक्त नहीं है कि मैं उनके सब्र का किस्सा आपके सामने तफसील रखूं, लेकिन एक उनकी नसीहत रहा कि उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के फौजी अफसरों में से एक शख्स बनू साद या बनू सलमा का था। एक दिन ऐसा हुआ कि छत पर से वो गिरा, उसका एक पैर टूट गया। सारे लोग आ रहे हैं इयादत के लिए, ताजियत के लिए। हजरत अबू क़िलाबा रज़ी रहमहुल्लाह भी आए और कहे कि अच्छा हो, अच्छा ही हो। कहा कि ये मौलवी पागल हो गया था, क्या कह रहा है, मेरा पैर टूट गया है और क्या कह रहा है। हाँ साथियों, ऐसे लोग पागल ही हुआ करते हैं। क्यों? दुनिया वालों की नजर में, लेकिन आखिरत वालों की नजर में वो पागल नहीं हुआ करते। अभी चंद हफ्ता पहले रियाद में मेरा एक प्रोग्राम था, प्रोग्राम के बाद मौलाना अब्दुल रहमान कीलानी, सारे अहले इल्म जानते हैं, उनकी किताबें यहां शायद हर मकतबे के अंदर मौजूद है। अब्दुल रहमान कीलानी रहमहुल्लाह के बेटे से मेरी मुलाकात हुई। उन्होंने कहा, मेरे बाप ने अपनी जिंदगी में एक बार क्या किया कि भट्टा चलाना शुरू किया। भट्टा जानते ही नहीं जानते हैं, ईंट वगैरह में, लेकिन अल्लाह का करना है कि उनका भट्टा है कि नहीं, उनके भट्टे का भट्टा नहीं बैठा बल्कि उनका भी भट्टा बैठ गया। लोग आ रहे हैं तादियत करने के लिए कि बड़ा नुकसान हो गया शेख अल्लाह जो है, चलिए कोई बात नहीं है, बेहतर होगा, बड़ा नुकसान हो गया। लेकिन अल्लाह ताला का एक मोमिन बंदा मौलाना अताउल्लाह हनीफ भोजियानी रहमहुल्लाह जानते हैं, कहते हैं मुबारक हो। क्या कहते हैं? मुबारक हो। कहा कि मौलाना अजीब बात है, सारे लोग हमें अतात अफसोस कर रहे हैं और आप क्या कह रहे हैं मुबारक हो, यह क्यों? कहा इसलिए कि अगर तुम्हारा भट्टा बैठा ना होता, चल गया होता, तो तुम खालिस दुनिया वाली दुनियावी मौलवी बन करके रह जाते। अब इसके बाद तुम इल्म की तरफ मुतवज्जे हो गया, अब अल्लाह ताला आपसे दीन का काम लेने वाला। और सही हुआ साथियों, अहले इल्म यहां पर बैठे हैं, देखिए उन्होंने उसके बाद तफसीर लिखी और कितने बड़े बड़े काम किया उन्होंने। तो अहले इल्म जो होते हैं उनकी नजर क्या होती है? बड़ी दूर की होती है। तो अबू क़िलाबा ने क्या कहा? कहा कि खैर होगा, अच्छा ही होगा। कहा कि हजरत मेरा पैर टूट गया, ये अच्छा क्या होगा? कहा नहीं, अच्छा ही होगा, और चले गए। अभी सिर्फ 3 दिन पैर टूटे हुए गुजरे थे कि उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद का कासिद आता है कि फला से कहो कि अपना हथियार ले, इसलिए कि हुसैन मक्का से कहा कूफा की तरफ आ रहे हैं, उनसे मुकाबले के लिए जाना है। और यह खबर आए हुए सिर्फ 3 दिन गुजरे थे
कि उन्हें इत्तला मिलती है, कहते हुसैन लोगों ने शहीद कर दिया। क्या कहा हजरत हुसैन? लोगों ने शहीद कर दिया। उन्होंने कहा कि सही कहा था अबू कलाबा ने कि ये खैर ही होगा, वरना मैं गया होता तो हुसैन के खून के अंदर मैं भी शरीक होता, तो मेरा पैर टूटना क्या हुआ, मेरे लिए बेहतर। तो साथियों ये बात मिसालें हैं जो अल्लाह तआला वादे कर देता है। इसी तरीके से हर मोमिन को सोचना चाहिए, उसकी दुकान जल जाए, उसका घर जल जाए, उसके बच्चे का इंतकाल हो जाए, जो कुछ भी हो जाए, वो बीमारी के अंदर मुब्तला हो जाए, लाख हयात कर रहा है, शफा नहीं हो रहा है, लेकिन उसे यकीन होना चाहिए और अल्लाह ताला के फैसले पर राजी होना चाहिए कि यही मेरे लिए बेहतर है। क्या आपने ये हदीस नहीं सुनी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्नद अबू याला के अंदर है, कि अल्लाह तबारक व तआला बंदे का जन्नत में एक मकाम रखता है, लेकिन बंदा अपने अमल से उस मकाम तक नहीं पहुंच पाता, अपने अमल से उस मकाम तक बंदा नहीं पहुंच पाता, तो अल्लाह तबारक व तआला उसे परेशानियों में मुब्तला करता है ताकि इस मुसीबत और परेशानी की वजह से वो मकाम वो बंदा पाले। तो साथियों अर्ज करने का मकसद यह है कि ये हो, और इस सिलसिले की आखिरी चीज, उसके बाद चौथे नुक्ते पर मैं आता हूं, आखिरी चीज कि इंसान वल्लाह दुनिया के अंदर सबसे बड़ा खुशनसीब इंसान, सबसे बड़ा मुतमईन इंसान और सबसे बड़े इत्मीनान से रहने वाला इंसान वही है जिसकी नजर आखिरत के फायदे पर होती है और जो आखिरत के खाते से बचना चाहता है दुनिया के फायदे पर नजर नहीं रखता। इसीलिए देखेंगे आप कि मुसलमानों में खुदकुशी करने वाले काफिरों के मुकाबले में कम है, और मुसलमानों में से भी अहले इल्म शायद ही आप कभी लाखों और करोड़ों में सुनेंगे कि कोई आलिम होगा उसने खुदकुशी कर ली हो। है बात सही कि नहीं सही है? डॉक्टर खुदकुशी कर लेगा, है बात सही कि नहीं सही है? इंजीनियर खुदकुशी कर लेता है, बड़े से बड़ा पढ़ा लिखा लायक खुदकुशी कर लेता है, लेकिन किसी मौलवी को खुदकुशी करते हुए आप नहीं देखेंगे। क्यों? है बात सही कि नहीं सही? आपने देखा होगा, मालदारों को देखा होगा, लखपतियों करोड़पतियों को देखा होगा, लेकिन किसी मोमिन को जिसे एक वक्त की रोटी भी नहीं मिलती है आपने उसे कभी खुदकुशी करते हुए नहीं सुना होगा, वल्लाह के तुम नहीं सुना हो। क्यों? इसलिए कि वो जिस जिंदगी में है, जिस हाल में अल्लाह ताला उसे रखे हुए है, उसके ऊपर क्या होता है, मुतमईन अतल खुशनसीबी की जिंदगी, सआदतमंदी की जिंदगी वही बसर कर रहा है। साथियों बात दूसरी तरफ जा रही, लंबी हो रही है, ये मौजू दूसरा है कि हाँ सआदतमंदी की जिंदगी क्या है। मैं आपसे बताऊं जो जिसका मैं शाहिद हूं कि एक आदमी कसीम का रहने वाला जिसकी तनख्वाह आज से 20 साल पहले 78,000 रियाल थी, कितनी थी? 78,000 रियाल थी, और टेलीविजन से मुतालिक एक कोर्स होता है, वो कोर्स करने वाले दुनिया में चार थे, इसमें वो भी था। अब आप सोचिए 78,000 उसकी तनख्वाह होगी तो उसको ऊपर से कितना मिलता होगा, गाड़ी का खर्चा अलग है, ड्राइवर का अलग है, घर का नौकर अलग है, लेकिन मेरे साथ वल्लाह ऐसे बैठे हुए थे आमने सामने, उन्होंने कहा कि मैं रियाद से निकला एक बार अपनी गाड़ी से, रास्ते में सोचता हूं कि आखिर हमने इतना कुछ हासिल कर लिया, ये इल्म हासिल कर लिया, दुनिया में चंद आदमियों के पास है, लेकिन आखिर हमने दीन की क्या किया, हमने दीन के लिए क्या किया? चाहे उनका नाम भी बता दूंगा, मैं अभी भी जिंदा है। कहा दीन की हमने क्या खिदमत? कहा कि जाहिर बात दीन की खिदमत उसी वक्त मैं करूंगा जब मैं दीन हासिल करूंगा, तब ना, बगैर दीन हासिल किए हुए। कहा उसी वक्त मेरे ध्यान में आया कि मुझे शरीयत कॉलेज के अंदर दाखिला लेना चाहिए। किसमें? शरीयत कॉलेज में दाखिला लेना चाहिए। कहा मैं गया रियाद, रियाद यूनिवर्सिटी मोहम्मद सऊद अली सलामी, कहा कि वहां गया, कोशिश किया, जाहिर बात बड़े आदमी थे, इसके 78,000 तनख्वाह हो साथियों, उसको दाखिला कौन नहीं देगा। शेख अब्दुल्ला तुर्की जो है उस वक्त मुदीर थे, उनसे कहा कि सुलेमान पागल हुए हो,
इस आरामदेह कुर्सी पर तुम बैठ रहे हो, अभी यहां बच्चों के सामने जिस लकड़ी वाली कुर्सी पर बैठोगे तुमसे नहीं बैठा जाए। ऐसा करो कि तुम प्राइवेट दाखिला ले लो, प्राइवेट इम्तिहान। उन्होंने कहा कि मैं रेगुलर पढ़ करके शरीयत कॉलेज की डिग्री हासिल करूंगा। चुनांचे वो बयान करते हैं, मेरी जिद पर उन्होंने मुझे वो मकाम, वो जगह दे दी, मुझे दाखिला दे दिया। उन्होंने कसम खा करके बयान किया कि वल्लाह जिस दिन मैं उस लकड़ी की कुर्सी पर बैठा हूं और मेरे सामने लकड़ी की मेज थी, मैं समझा कि सारी दुनिया मेरे जेब में आ गई। वल्लाह उनका बयान है। क्यों? इसलिए कि अब उनकी नजर किस तरफ हो गई, इस 78,000 पर नहीं हुई, आखिरत के ऊपर हो गई। इस दुनिया के फायदे को नहीं देखा उन्होंने, किस फायदे को देखा है? आखिरत के फायदे को देखा है। साथियों, वर्का मिल गया है, मैं सिर्फ गिनाते चलता हूं कि हाँ, हमारे जो आखिरत के फायदे के हुसूल और आखिरत के नुकसान से बचने के अंदर क्या चीजें हायर होती हैं, सिर्फ उनका नाम मैं गिनाते चल रहा हूं। देखिए, पहली चीज यह है, इंसान एक मुसलमान होने के नाते इंसान को दुनिया की जेबो जीनत, दुनिया की मालो दौलत से धोखा नहीं खाना चाहिए, उसके पीछे नहीं पड़ना चाहिए। उसके लिए इंसान कोशिश करे, वला तंस नसीब का मिनत दुनिया, दुनिया का हिस्सा नहीं भूलना चाहिए, लेकिन अपनी सारी कोशिश, अपनी सारी मेहनत, अपनी सारी तगोदो किसके लिए हो जाए? दुनिया के लिए हो जाए। दुनिया हमें वजीफा मिलना चाहिए, चाहे हमारा दीन बाकी रहे या बाकी ना रहे। हमारी दुकान चलनी चाहिए, चाहे हमें नमाज पढ़ने का मौका मिले या मौका ना मिले। हमें नौकरी मिलनी चाहिए, चाहे हमें जमात में हाजिर होने का मौका मिले या ना मिले, ये नजर नहीं होनी चाहिए। बल्कि ऐसी लाख नौकरियों को इंसान ठुकरा दे जो नौकरी उससे जमात से नमाज पढ़ने के अंदर हायल हो जा रही है। और अगर इंसान ने सोच लिया तो अल्लाह तआला उसके लिए रास्ता पैदा कर देगा। तो अर्ज करने का मकसद यह है कि इंसान की नजर यह सोचना चाहिए कि अल्लाह ने दुनिया की जीनत को क्या करार दिया है, आरजी करार दिया है। या अय्युहन्नास इन्न वअदल्लाहि हक्कुम फला तगुर्रन्नकुम अल-हयातु अद-दुनिया वला यगुर्रन्नकुम बिल्लाहिल गुरूर। ऐ लोगो, सोचो, अल्लाह ताला का वादा हक है, तुम्हें दुनिया की जिंदगी धोखे में ना डाले। दुनिया धोखे की डट्टी है, 4 दिन की चीज है। दुनिया को अल्लाह ने हमारी आजमाइश के लिए शहवात से घेर दिया है। और याद रखना चाहिए कि इन्नल्लाह युबग़िदु कुल्ल जाज़िरिकिन जव्वादिन सखाबिन बिल अस्वाकी जाहिलिन बि अमरिल आखिरा माहिरिन बि अमरिद दुनिया जीफतिन बिल लैली व हिमारिन बिन नहार। सहीह इब्ने हिब्बान के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अल्लामा अहमद शाकिर रहमहुल्लाह इस हदीस को सही करार देते हैं कि इन्नल्लाह युबग़िदु कुल्ल जाज़िरिकिन जव्वाद, अल्लाह ताला नापसंद करता है, नफरत करता है उस शख्स से जो मुतकब्बिर हो, पेटू है, सखाबिल बिन अस्वाक बाजार में शोर शराबा कर रहा है, जाहिलिन बि अमरिल आखिरा माहिरिन बि अमरिद दुनिया, दुनिया के मामले में बड़ी मालूमात रखता है, बेहतरीन डॉक्टर है, बेहतरीन स्कॉलर है, बेहतरीन मैकेनिक है, लेकिन क्या है, जाहिलिन बि अमरिल आखिरा नमाज पढ़ने का तरीका भी उसे नहीं आता है, नमाज पढ़ना उसे मालूम नहीं है, सही वजू करना नहीं जानता, इस्लाम के अरकान कितने हैं उसे नहीं मालूम है। जरा गौर करें, कितने लोग हैं मुसलमानों में, अगर पूछा जाए इस्लाम के क्या अरकान है तो मुश्किल से गिना पाएंगे वो लोग। जाहिलिन बि अमरिल आखिरा माहिरिन बि अमरिद दुनिया जीफतिन बिल लैल व हिमारिन बिन नहार, दिल के अंदर गधे के तरीके से मेहनत करता रहता है और रात के अंदर मुर्दा बन करके सो जाता है, अल्लाह ताला का जिक्र नहीं करता। इन्नल्लाह युबग़िदु, ऐसे शख्स से अल्लाह ताला नफरत कर रहा है। तो अर्ज करने का मकसद कि दुनिया की देबो जीनत उसे धोखे में न डाले। दूसरी चीज कि दुनिया के हुसूल के लिए वो तगो दो तो करे, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन हलाल और हराम की उसे तमीज रखनी चाहिए।
यही नहीं कि देखे कि लोग ये करके तो इतना आगे बढ़ गए, जिस तरीके से लोग कहते हैं ना आज सूद का कारोबार करके लोग कितने आगे बढ़ गए, वो ये सोचे कि अल्लाह ताला ने ये फरमाया है कि यबअतुल्लाहु रिबा व युर्बिस सदका, अल्लाह ताला सूद को सत्ता नष्ट कर देता है, तबाह और बर्बाद कर देता है। وَمَا آتَيْتُم مِّن رِّبًا لِّيَرْبُوَ فِي أَمْوَالِ النَّاسِ فَلَا يَرْبُو عِندَ اللَّهِ، جو تم لوگ زکات لوگوں سے زیادہ کر کے لے رہے ہو اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ بڑھتا نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسند احمد کے اندر کی روایت ہے کہ سود چاہے جتنا بڑھ کر کے انسان لے لے، لیکن نتیجہ اس کا کیا نکلتا ہے کہ ایک دن، اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا میں کتنے بینک تباہ ہو جا رہے ہیں، آج دیکھ رہے ہیں کہ یونان کا معاملہ دیکھ لیجئے، کیا سودی کاروبار وہ نہیں کرتے تھے کہ پورا یورپ آج 6 مہینے سے اکٹھا ہو کر کے اسے خزانے سے نکالنا چاہ رہا ہے لیکن نہیں نکل پا رہا۔ آج یورپ کے ماہرین بھی واللہ یہ اقرار کرنے لگے ہیں، یہ اعتراف کرنے لگے ہیں کہ آج جو ہمارے ہاں کساد بازاری ہے، اقتصاد ہمارا ڈاؤن ہو رہا ہے، اس کی سب سے وجہ سودی کاروبار ہے، یہ سودی کاروبار سب سے بڑے۔ اسی لیے باقاعدہ یورپ سے قطر، فرانس سے قطر، اور ہمارے ہاں کیرلا میں یوپی انڈیا کے اندر باقاعدہ ڈیلی گیشن گیا یہ دیکھنے کے لیے کہ آخر اسلامی نظام اقتصاد کیا ہے جس میں سود نہیں ہے۔ تو عرض کرنا دنیا کے حاصل کرنے میں تگو تو ہونی چاہیے، لیکن عموماً جائز ناجائز طریقے سے ایک سے آگے بڑھنے کوشش نہ ہو۔ تیسری چیز یہ ہے کہ ساتھیو، انسان کو اپنے آپ کو ذلیل نہیں کرنا چاہیے کسی بھی چیز میں، چاہے وظیفے کا معاملہ ہے، نوکری کا معاملہ ہے، لیکن لوگوں کا معاملہ یہ ہے کہ پیسے آنا چاہیے۔ چاہے ذرا سوچیں، ایک لڑکا 15 سال 20 سال کا دکان کے سامنے کھڑے ہو کر کے ہارن بجاتا ہے، اور ایک 50 سال کا دکاندار صرف ایک بیپسی کے لیے بھاگ کر اس کے سامنے جاتا ہے اور آ کر کے اسے ایک بیپسی دیکھ رہا ہے، ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے، ہے کہ نہیں؟ ساتھیوں، پیسے کے لیے اپنے آپ کو دلیل کرنا ہے، یہ کیا، یہ اس کے علاوہ ہے کہ اپنے باس کے سامنے، اپنے بڑے کے سامنے انسان دلیل ہوتا رہے، یہ اس کے علاوہ بات ہے۔ اسی طریقے سے ہے ساتھیوں کہ دنیاوی رن، دنیاوی فائدے کے اندر اگر گھاٹا ہو جا رہا ہے، دنیاوی نقصان ہو جا رہا ہے، تو اس کے اوپر انسان کو جزع فضا نہیں کرنا چاہیے، پریشان زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ ساتھیوں، آج صورتحال یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ بسا اوقات دیکھ سکتے آپ کے درس میں آتا رہتا ہے، مولانا لوگ اچھی طریقے سے اس کا مشاہدہ کریں گے، اچانک درس سے کیا ہے وہ غائب ہو گیا، کیوں؟ وہ اس کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، ہے کہ نہیں؟ اس کے تجارت میں تھوڑا سا، کیوں؟ مولوی صاحب ہمارا اتنا نقصان ہو گیا، آپ کو صرف نماز کی پڑی ہوئی ہے، آپ کو درس کی پڑی ہے، بات صحیح کہ نہیں صحیح؟ یہ سوچ غلط ہے ساتھیوں، اس سوچ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی نظر کس کے اوپر ہے، دنیاوی فائدے کے اوپر ہے، اخروی فائدے کے اوپر نہیں ہے۔ اللہ کے بندے، اگر تیری دنیا گئی ہے، دنیا کا نقصان ہوا ہے، تو آخرت تو نہ جانے دے، اگر اس کے لیے آخرت کو بھی جانے دے رہا ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ خسرت دنیا والآخرہ ذلک هو الخسران المبین، دنیا کا بھی گھاٹا، آخرت کا بھی گھاٹا، اور سب سے بڑا گھاٹا یہی ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیو، یہ چند ٹوٹی پھوٹی باتیں آپ کے سامنے اس اعتبار سے رکھی گئی کہ ہمیں اور آپ کو اصل میں کس فائدے اور کس خسارے کی فکر کرنی چاہیے۔ دنیا کے فائدے، دنیا کے خسارے کے اندر سوچ کر کے، اس میں پڑھ کر کے ہمیں آخرت کو اپنے گوانا نہیں چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو آخرت کے حصول کے لیے تگ و دو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہر اس کام کی توفیق عطا فرمائے جو کام ہمیں اور آپ کو آخرت میں کام آئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعائیں جو اس سلسلے میں ہیں، ہمیں اور آپ کو خاص طور پر ان دعاؤں کا لحاظ کرنا چاہیے۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔